क्या आपने कभी सोचा है कि ये तेजी से घूमती हुई ड्रिल मशीन इस जादूगर के सर में क्यों नहीं घुसती? क्योंकि मेरे हिसाब से तो इससे इन भाई साहब के खोपड़े को तो छेदी सिंह बन जाना चाहिए था। साले तू दरअसल ये जादूगर जिस ड्रिल मशीन को जादू दिखाने के लिए यूज करते हैं वो एक नॉर्मल ड्रिल मशीन से काफी अलग होती है, क्योंकि इस ड्रिल मशीन की जो बिट होती है वो नुकीली नहीं बल्कि सामने से एकदम प्लेन होती है। और दूसरी बात तो ये कि ये ड्रिल मशीन नॉर्मल ड्रिल मशीन की तरह सीधी नहीं बल्कि उल्टी घूमती है, इसलिए ये ड्रिल मशीन इन जादूगरों के सर में नहीं घुसती। बाकी अगर कोई जादूगर तुम्हारे सामने ये वाली ट्रिक दिखाकर होशियार बनने की कोशिश करे तो उसके धड़ाधड़ रैप्टे रखना और उससे कहना चला जा, ठीक है।